एक बार ये रेसिपी बना के देखिए, अगर बार बार फरमाइश ना आए तो कहिएगा। अस्सलामुअलैकुम माय यूट्यूब फैमिलीज़, कैसे हैं आप सब? अल्लाह पाक आप सबको हिफ्ज़ व अमान में रखें, आमीन सुम्मा आमीन। तो चले रेसिपी की तरफ चलते हैं। ये बहुत ही सिंपल इंग्रेडिएंट से तैयार होने वाली झटपट सी क्विक स्टीम रोस्ट है। इसके लिए मैंने 1200 ग्राम्स जो है वो चिकन लिया है बोन्स के साथ। इसके अंदर 500 ग्राम्स दही हम लेंगे और कुछ बेसिक स्पाइसेस जिसमें से रेड चिली पाउडर, रेड चिली फ्लेक्स, कोरिएंडर, क्यूमिन पाउडर, टर्मरिक और 1 टीस्पून जो है इसके अंदर मैंने तिक्का मसाला ऐड किया था। ये ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो ऐड कीजिएगा, अवेलेबल ना हो तो कोई मसला नहीं। इसके साथ मैंने 2 टेबल स्पून जो है फ्रेश लेमन जूस भी इसके अंदर ऐड किया है, 1 टेबल स्पून इसके अंदर सॉल्ट और 2 टेबल स्पून इसके अंदर फ्रेशली चॉप्ड जिंजर और गार्लिक का मैंने पेस्ट बना लिया था, वो ऐड किया है। ये बहुत ही झटपट तैयार होने वाला चिकन रोस्ट है। कम वक्त में अगर कुछ स्पेशल बनाने का दिल कहे तो ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। डिनर में बनाएं या फिर अगर कोई मेहमान अचानक से आने वाले हों तो ये डिश आप ट्राई कीजिएगा। आपके दस्तरखान की रौनक बढ़ ना जाए तो कहिएगा। इसमें किसी भी किस्म का एक्स्ट्रा मैरिनेशन टाइम देने की ज़रूरत नहीं है, बस हमने सारे स्पाइसेस इसके अंदर ऐड करने हैं। अच्छे से मिक्स करने के बाद ही इसकी कुकिंग स्टार्ट कर देनी है। तो जो चिकन में सारा मसाला अच्छे से मिक्स हो चुका है, अब कुकिंग की तरफ चलते हैं। जल्दी से एक पॉट में मैंने 4 टेबल स्पून जो है ऑयल ऐड किया है और इसके अंदर जो चिकन है वो सारी ऐड कर दी है। स्टोव की फ्लेम को हमें स्टार्टिंग से ही हाई पे रखना है। चिकन सारी ऐड करने के बाद इसे हल्का सा बस मिक्स करना है और 4 से 5 साबित हरी मिर्ची इसके अंदर ऐड करनी है और बस फ़ौरन ही इसको कवर कर देना है। इसका कुकिंग टाइम भी बहुत ज़्यादा नहीं है, तकरीबन 15 मिनट में हमारी चिकन तैयार हो जाती है। बस इसको कवर करने के बाद 5 मिनट तक जो है तेज़ आंच में हमें इसे कुक करना है। 5 मिनट के बाद हमने दोबारा से कवर इसका हटाया है और चिकन को ऊपर नीचे फ्लिप किया है ताकि नीचे से चिकन हमारी जले ना, क्योंकि हम इसको ऑलरेडी तेज़ आंच पे पका रहे हैं। तेज़ आंच पे पकाने से ये होता है कि इसके सारे जूसेस और फ्लेवर्स जो हैं वो चिकन के अंदर ही इनकॉर्पोरेट हो जाएंगे और बहुत ही फ्लेवरफुल हमारी चिकन बनेगी। बस 5 मिनट के बाद मैंने एक दफ़ा हिलाया था, उसके बाद 5 मिनट दोबारा मैंने इसको जो है तेज़ आंच पे पकाया है। चिकन हमारी बहुत ज़्यादा टेंडर हो चुकी है। अब इस वक्त बस मैं चारकोल का इसको स्मोक दूंगी। जिस टाइम पे हम स्मोक दे रहे होंगे उस टाइम पे बस मैंने लो हीट पे 2 मिनट के लिए इसको कवर किया है और हमारी चिकन जो है वो बहुत ही जूसी, टेंडर और फ्लेवरफुल इस वक्त बनके तैयार हो चुकी है। बस अब इसको डिश आउट करने का टाइम आ गया है। इसको मज़ीद स्पाइसी बनाने के लिए आप ऊपर से ग्रीन चिलीज़ और मज़ीद ऐड कर सकते हैं, वैसे ज़रूरत नहीं है। बस इसको मिंट के रायते के साथ आप सर्व कीजिए। ये बहुत ही मज़ेदार सी क्विक स्टीम रोस्ट हमारा तैयार हो चुका है, जो अंदर से बहुत ही जूसी, टेंडर और फ्लेवरफुल बना है। तो ट्राई करना तो बनता है। रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और पसंद आए तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब तो ज़रूर कीजिएगा। मुझे अपनी ख़ास दुआ में ज़रूर याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।